Why this is not the first time. I have been sorted several times this thunderstorm. Oh, crazy man, crazy. क्या लाइफ है, क्या लाइफ है. गाली देने का मन कर रहा है. गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय ब्लॉग. कल मैंने जो बोरी देखा था उसी को लेने के लिए जा रहा हूँ एंड अभी के लिए 9:18 हो चुका है. एंड कल रात में ऐसा पानी पड़ा ना, ओ माय गॉड, दैट मेड मी फील लाइक आज तो भाई मेरा कैंपर को रिपेयर करना है रिगार्डलेसली. ओह ये देखो भाई, दिस इज प्रीटी मच इनफ. I believe that somebody threw this and it's a waste for them, but I'm going to recycle this and it's a very good point. I don't want to buy a new sack because it will be costly, right? And I could have ideally asked with a neighbor to help me out with some sack, but भाई कितना help मांगो यार. लास्ट टाइम भी मैंने मांगा था. तो यस, अभी के लिए भाई इसी से काम चलाते हैं. आई थिंक इतना काफ़ी होगा. एंड एब्सोल्युटली यस, ऐसे सड़क में मतलब बोरा ढूंढ के मुझे चलना ही. अरे भाई देखो, आई हेट दिस साउंड पॉल्यूशन. भाई जब पैसा होगा तो भाई हम ऑडियो अपग्रेड करेंगे, ठीक है. साउंड पॉल्यूशन गाइस, साउंड पॉल्यूशन. आई एम सॉरी. हाँ, तो मैं यही बता रहा था कि आई कुड हैव बॉट तिरपाल बट दैट कुड कॉस्ट मी अराउंड 1000 to 1200 रुपीज़. सो भाई यू नो, स्पेंडिंग मनी फॉर मी इज आई कांट रियली अफोर्ड इट. तो इसलिए भाई हमको जुगाड़ करना पड़ता है हर रोज सब कुछ के लिए. भाई इसको मैं कब से बोल रहा हूँ साइड वाइज पकड़ो यार. इसको भाई पकड़ना भी नहीं आता. भाई तू क्या करता है यार. बड़ा आया हेल्प करने के लिए. ये देखो यहाँ टांग निकल रहा है. ओए भांसा, गिर जाओगे वहां से. क्या कर रहे हो लॉल मंकी. एंड ही इज न्यूड मैन. सेजल, डोंट रोटेट दैट. सो बेसिकली आइडिया राइट हियर इज, जो यहाँ पे मैंने बोरी लेकर आया इसका ऊपर मैं सब टांग दूंगा. एंड देखो इसका सिचुएशन इज वेरी क्रिटिकल राइट हियर. Oh my God. एक्चुअली यहाँ के अंकल जी वहाँ पे मेरे कैंपर में आए थे, 2 of him, एंड बात किया. सो आफ्टर टॉक दे फील लाइक काइंड टू हेल्प मी आउट. तो उन्होंने बताया कि भाई इफ़ यू नीड समथिंग देन वी कैन हेल्प यू आउट. तो मैंने बताया अभी तो मतलब ठीक ही है. एंड ही सेड लाइक चावल इधर उधर चाहिए तो मतलब हाँ ठीक है हम दे देते हैं. एंड मैंने बोला ओके देन इफ़ यू आर विलिंग टू हेल्प मी आउट देन डेफिनेटली यस, अप्रिशिएट करेंगे. लुक एट दिस मैन, वो हाफ अ सैक मैन, क्रेजी. द ओनली पॉइंट राइट हियर आई वांट टू मेक इज receive the support, receive the appreciation, but also work for the you know, never disappoint the people who supported you, whether directly or indirectly. They will be knowing your success. So these things matters and these things motivate me too much and it's like my hype. And ये देखो guys यहाँ पे, oh my god. Where is my house? Oh, right there. अभी मैंने शॉर्टकट मारा था तो मुझे रोड भी पता नहीं चला. And oh my god, this is crazy guys, but this can sustain almost for around like 2.5 months. And wow, this is the huge paddy or rice donation I received above. So एक ही मतलब है कि भाई मेहनत करने के लिए दिया है, हिम्मत नहीं हारने के लिए दिया है. And I am receiving and I am appreciating this because I can save my money just to build this camper right here. So literally मेरा approximately 3000 rupees सेव होता हुआ. जो पैसा अभी चावल खरीदने के लिए जाता था अभी के लिए मैं इसको बिल्ड करने के लिए सेव करूँगा. I was planning about यहाँ पे रखने के लिए, बट देखो यहाँ से मैं पानी भी ड्रॉप करता हूँ तो ये डेफिनेटली
भीगेगा एंड आई एम थिंकिंग इसको ऊपर रखते. दिस इज अ ह्यूज सैक फॉर माई कैंपर मैन. ऑफ. ओ माई गॉड. थैंक यू अंकल जी. इनडायरेक्टली आपको एंड हेल्प करना चाहिए. मैं भी मेहनत करूँगा. सब बहुत सारे लोगों ने मुझे सपोर्ट किया है. डेफिनेटली आई विल नेवर डिसअपॉइंट यू पीपल. ये देखो गाइस, मैंने कम्प्लीटली यहाँ पे वाइट लगा दिया है एंड दिस लुक्स प्रीटी सेफ नाउ. और इसको मैंने चेंज नहीं किया जस्ट बिकॉज अच्छा सा वेंटिलेशन जा रहा है, तो भाई का है तकलीफ, राइट. जब ये पूरा फट जाएगा तब हम चेंज करेंगे इसको. एंड दिस लुक प्रीटी ब्यूटीफुल, सुपर स्टनिंग वाइट कलर. Hey guys, I'm really sad to share this incident over here. मैं तो इवनिंग वर्कआउट के लिए जाने वाला था एंड मैंने सब कुछ यहाँ पे रेडी कर दिया था. मेरा ये एक्स्ट्रा क्लोथ, यहाँ पे मेरा बनाना भी था, वो तो मैंने खा लिया. बट एक्चुअली हुआ क्या कि मैंने मेरा फ़ोन का कवर कैंपर में छूटा था, तो इसको मैंने क्रॉस फायर को वहाँ पे पार करके मैं यहाँ पे कैंपर पे वापस आया एंड फिर मैं यहाँ से जा रहा था. एज यू ऑल नो दैट मैक्सिमम टाइम मैं बेयर फुट चलता हूँ. एंड हुआ क्या कि देखो यहाँ पे बहुत सारा शीशा है. ये देखो यहाँ पे, ये देखो शीशा है, बहुत सारा शीशा है. यहाँ पे एक शीशा था तो वो मेरा पैर में लगा, लिटरली पैर में लगा. एंड एज यू कैन सी यहाँ पे बहुत ही डीप कट हुआ था. ये देखो यहाँ पे एज यू कैन सी द कट हेयर. सो वो हुआ एंड आई फील लाइक काइंड ऑफ डिस्करेज्ड बिकॉज देखो मतलब खाली पैर तो मुझे भागना पड़ेगा 2 किलोमीटर जस्ट पर कार्डियो. एंड उसके बाद मुझे जो करना है करना पड़ेगा, राइट. तो एंड यहाँ से भी थोड़ा डिस्टेंस है एंड बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा. आई थॉट दैट एंड आई फील लाइक काइंड ऑफ बैड एज वेल बिकॉज देखो यार मतलब जानबूझ के इंजरीज हुआ. यहीं पे देखो, ये मेरा कैंपर यहाँ पे पार्क्ड है एंड यहीं पे. सो दिस इज़ द प्लेस यूज टू बी डंप यार्ड फॉर द पीपल ओवर हियर. एंड बहुत ही ख़राब लगा खुद का भाई ब्लड देखकर मुझे इतना मतलब वो गुज़बम्स आया ना. एंड आई फील लाइक सो सैड अबाउट इट. मैंने सोचा था, कल बोला था कि भाई कल से लाइक लिटरली मैं आज से वर्कआउट के लिए जाऊंगा बिकॉज इट्स बीन लाइक 1 वीक दैट आई एम टेकिंग ब्रेक आफ्टर माय प्राइवेट ट्रिप, राइट. एंड अभी रिकवर होने के लिए मैंने छोड़ दिया है. आई थिंक कल तक ठीक ठाक हो जाएगा मेरा पैर एंड डेफिनेटली कल से मैं वर्कआउट करूँगा. एंड दूसरा चीज़ देखो यार, आई रियली वाना ड्रेस्ड गुड, आई वाना लुक गुड, आई वाना पुट ऑन लाइक रियली अट्रैक्टिव आउटफिट्स. बट द प्रॉब्लम राइट हियर इज़ देखो यार, पैसा का बात है एंड पैसा का बात है, राइट. एंड द मनी आई एम ट्राइंग टू सेव फॉर माई कैंपर बिल्ड. देख रहे हो ना यहाँ पे कितना बिजोग हो रहा है यहाँ, मतलब लिटरली. सो आई हैव टू सेव माई एवरी सिंगल पेनी हेयर जस्ट टू बिल्ड दिस थिंग राइट हेयर. 50,000 रुपीज़ तो एक्सपेंसेस मैंने पहले ही कर दिया था इसको बिल्ड करने के लिए. एंड तो अभी के लिए आई थिंक मोर देन लाइक 30 to 50,000 अनदर आई रिक्वायर्ड. मेरे पास है बट आई कांट रियली स्पेंड ऑल ऑफ माई सेविंग्स जस्ट फॉर दिस, ओके. आइदरली मेरा मंथली एक्सपेंसेस रहता है 8 to 10,000 बिकॉज मैं कुछ ना कुछ तो करता ही रहता हूँ अपग्रेडेशंस के नाम पे. आई हैव अ डिफरेंट लाइफ स्टाइल जस्ट फॉर दिस बेसिक रीजन्स. एक बार ही मैं कैंपर बनाऊँ ना, कसम से इतना एक्सपेंसेस करूँगा ना, सीरियसली मैड, एकदम मैड एक्सपेंसेस करूँगा. एंड I'll be back on my normal days, but please let me build my camper first. I hope you are liking my vlog, right? And देखो मेरा आँख ऐसे हो रहा है ना, just because of that I pull vehicle from my eyes and I can open is really big here. Anyway guys, thank you for watching this video right here. See you on next vlog, and I hope you are understanding my problem as well because this is a very serious issue right here. People think it's a joke, but this is relatable only for me and I'm facing this thing right here. Bye. See you one day.